नमस्कार दोस्तों, गौरव आर्ट में आपका स्वागत है। आज हम एक शानदार रॉकेट लॉन्चर मिलिट्री ट्रक की आसान पेंसिल ड्राइंग बनाने वाले हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा जिससे आप भी इसे आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको ड्राइंग पसंद आए तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिएगा अब शुरू करते हैं।
उम्मीद है आपको यह ड्राइंग पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही नई ड्राइंग वीडियो के लिए जुड़े रहिए।